मेरा नाम जसपाल सिंह पवार। मेरे को नाक की हड्डी फटी हुई थी और मेरे को दिक्कत पड़ गई थोड़ा सा खाटे लेने में। तो हमने फिर 34 में हेरिंग हॉस्पिटल में दिखाया डॉक्टर रुकेश मित्तल को। डॉक्टर रुकेश मित्तल से मिला, उन्होंने मुझे कहा कि लिप सर्जरी करानी पड़ेगी पहले। तो उन्होंने हमें ऑप्शन दिया कि आप सर्जरी करवा लीजिए। तो मैं डॉक्टर रुकेश सर से सर्जरी करा दी मैंने, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं। तो उसके बाद अभी छुट्टी के बाद घर जाके देखा तो खाने वाटे अभी बहुत कम हो गए, बहुत ही ज्यादा 40-50% कम हो चुके हैं और वेट भी इनका सही हो रहा है। रुकेश तो सर बहुत अच्छे डॉक्टर साहब है, वो उन्होंने बहुत अच्छा मेरे से किया। डॉक्टर रुकेश मित्तल इज बेस्ट।